शो पे बात चल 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 ज्यादा बच्चों की नहीं, अपन इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं, चालू करते हैं। कटर डाले ना उधर से, चलो देखो आप जितना ये बोर्ड के 335 से तो बात करते हैं इसके फीचर्स की। इसके अंदर ब्लूटूथ 5 Type-C चार्जिंग मिल जाएगा आपको, IPX5 स्पेस 2.5 शील्ड मिल जाएगी। इसके अंदर लो पावर कंजप्शन है जिसकी वजह से आपको बैकअप बहुत ही प्यारा मिलेगा, अप टू 30 घंटे का बैकअप। मतलब एक दिन 1.5 दिन आप है ना प्रॉपर इस्तेमाल कर सकते हो फुल चार्ज पे, नॉन स्टॉप लगातार। चलो इसको खोलते हैं। आजा बाहर। पैकेजिंग बहुत प्यारी है, मतलब बिकती है। ए भाई बोल के बता दे ना, बोल के बता दे। वीडियो में दिक्कत नहीं। हाँ नहीं तो चाहिए। हाँ अब इसको ये निकाल लिया और इसको मैं फेंक देता, इसका कुछ बात नहीं। ये चीज बहुत ज़्यादा पावरफुल है, इसका अपने पास एक नाम है। और इसके साथ बॉक्स के अंदर तो कुछ नहीं, इसके साथ कुछ मैनुअल्स मिलते हैं। इसको रखते हैं थोड़ा साइड में। एक्स्ट्रा बर्ड्स दे रखे हैं, बॉट का स्टिकर है, Type-C की चार्जिंग है, बॉट एक्स सन1 वो सन1 के साथ कोलैप्स है। बॉट की 1 साल की मैन्युफैक्चरिंग वारंटी है। और थोड़ा सा इसके बारे में बता रखा है कि मैं मैनुअल से मैंने तो चलो अब इसको टेस्ट करते हैं। ऑन का सॉन्ग है, ओए ऑन का सॉन्ग है, चार्जिंग ही नहीं है। ये अपन ने बॉट के 335Z मंगाए थे जो आज डिलीवर हो चुके हैं। मैं मोबाइल से चेक करता हूँ। यही भाई प्यार मोहब्बत से दिया करना। इसका नाम क्या है? हाँ रॉकेट 335Z सबसे नीचे बता ही रहा है ऑलरेडी। थोड़ा हो गया, फोकस हुआ। You are now connected with Rocket 335Z। बड़ा बोला, गाना चला के बहुत ज्यादा ही कहना साउंड है, हद से ज्यादा। लास्ट टाइगर एक और फीचर मालूम पड़ा, ये देखो इसको ऐसे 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 करके जेब में रख सकते हैं। तो ज्यादातर लोग नेकबैंड की तरह यूज करेंगे, राइट लेफ्ट। बहुत ज्यादा ही अच्छा है। 1600 के आए हुए हैं ये रॉकेट के 335Z है, जिसके साथ आपको 1 ईयर की वारंटी मिलती है। स्पॉन्सरशिप वीडियो नहीं है, नया यूट्यूबर हूँ।